हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू फन रिलोड। ये छोटे टॉयज बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। ये रिटर्न गिफ्ट में भी दिए जाते हैं। इनमें चाबी, फ्रिक्शन और पुल बैक के मॉडल आते हैं। ये टॉयज देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव और मजबूत भी होते हैं। आइए इन सभी का फिर डेमो करते हैं। ये डॉग चाबी से चलता है। क्यूट लुक के साथ काफ़ी फनी एक्शन है इसका। ये आपको और भी कलर और डिजाइन में मिल जाएंगे। ये बग का डिजाइन है चाबी में। इसमें भी आपको कलर और डिजाइन मिल जाएंगे। ये मिनी एरोप्लेन, ये फ्रिक्शन से चलता है और इसके विंग्स भी हिलते हैं। ये हेलीकॉप्टर का मॉडल है। इसमें अंदर बैठा पायलट भी हिलता है। ये मिनी रॉक क्रॉलर, इसमें सस्पेंशन भी है आगे और पीछे। ओरिजिनल लुक के साथ इसका ऊपर का कवर मेटल का है। इसमें पुल बैक फंक्शन है। अच्छी स्पीड के साथ मजबूत गाड़ी है। ऐसे मॉडल्स आपको 50 रुपए से 150 रुपए के बीच में मिलेंगे। इनमें अच्छी फिनिशिंग है, अट्रैक्टिव लुक है और ये मजबूत भी होते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।